हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड आफ्टरनून। आई एम एल के त्रिपाठी, योर असिस्टेंट टीचर फ्रॉम एलपीएम पब्लिक स्कूल। डियर चिल्ड्रन, वी हैव बीन स्टडिंग चैप्टर 5 ज्योग्राफी, दैट इज आवर एटमॉस्फेयर। इन द लास्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द वीडियो वी हैव सीन व्हाट इज एटमॉस्फेयर, व्हाट इज कंपोजिशन ऑफ एयर, व्हाट आर गैसेस, all such types of major things we have seen. Now we shall see the significance of the atmosphere. What is the significance of the atmosphere? Atmosphere plays vital role in the lead of life. Without atmosphere, life is not possible on earth. So different types of things we shall see through this chapter: structure of atmosphere, types of atmosphere, all such types of things are mentioned here. Now let's start. The atmosphere plays a crucial role in sustaining different forms of life on earth. The main advantages of the atmosphere are briefly discussed below. Many things about the atmosphere we shall see below. How much useful and essential the atmosphere is for us. Number one, oxygen is one of the most important components of the atmosphere, which helps to sustain life on earth as well as aids in combustion of fuel. See that this is very much important for our life. Without oxygen, we cannot survive here. Life cannot be sustained. And also, it is earth as well as aids in combustion of fuel. Number two, nitrogen is crucial and necessary for the growth of plants. It is also used to produce various compounds which are useful to man in variety of ways. That is nitrogen. It is also very crucial and necessary for the plants. Without nitrogen, plants can't grow themselves. Number next, carbon dioxide is absorbed by plants which use it to make food through the process of photosynthesis. Carbon dioxide, which is absorbed by the plants, that is very much in use to make the food through the process of photosynthesis. Photosynthesis ke through jo hai food hum prepare karte hain iska. Moreover, it also controls the earth's temperature by absorbing the heat radiated from the surface and keeps the earth warm, which is referred to as the greenhouse effect. Earth's temperature also, by absorbing the heat radiated from the surface and keep the earth warm, which is referred to as the greenhouse effect. जिसको हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं, अर्थ टेम्परेचर भी को भी एब्जॉर्ब करता है जो हीट रेडिएटेड होता है सरफेस से, जो रेडिएशन यहाँ से सरफेस से क्रिएट होता है. ओजोन ए गैस विच इज प्रेजेंट इन ए वेरी स्मॉल प्रपोर्शन इन द अपर एटमॉस्फेयर एब्जॉर्ब्स मोस्ट ऑफ द हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ऑफ द सन, thus protecting and shielding life on earth. Ozone, that is a gas, always present in very small proportion in the upper atmosphere. Most harmful ultraviolet radiations are absorbed by this ozone. Number next, water vapor helps to keep the earth warm and also sustain life through the hydrological cycle. Water vapor क्या है, ये भी अर्थ को वार्म रखने में और सस्टेन
जीवन को सस्टेन करने में, जीवन जीने के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है वाटर वेपर, जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल से संभव होता है, जो हाइड्रोलॉजिकल फॉर्मेशन होता है अर्थ पर, उसके द्वारा दिस इज पॉसिबल। द डस्ट पार्टिकल्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द लोअर एटमॉस्फेयर एक्ट एज कंडेंसेशन निकली अराउंड विच द इवेपोरेटेड मॉइस्चर इन द एयर कंडेंसेस लीडिंग टू क्लाउड फॉर्मेशन। दस इट प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन काजिंग प्रेसिपिटेशन। डस्ट पार्टिकल जो हमारे लोअर एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, ये कंडेंस करता है नुकली को, जिससे इवेपोरेशन की क्रिया होती है मॉइस्चर के द्वारा, जो एयर में कंडेंस होता है, और दिस इज हेल्पफुल फॉर द क्लाउड फॉर्मेशन सो दैट प्रेसिपिटेशन टेक प्लेस ऑन द अर्थ, जिससे बारिश होती है, बूंदाबांदी होती है, बिना मॉइस्चर और कंडेंसेशन के क्लाउड ये संभव नहीं है, क्लाउड फॉर्मेशन नहीं हो सकता। नेक्स्ट दैट इज द एटमॉस्फेयर एक्ट्स एज ए प्रोटेक्टिव शील्ड गार्डिंग द अर्थ अगेंस्ट फॉलिंग मेटियोराइट्स दैट मोस्टली बर्न आउट व्हेन दे एंटर द एटमॉस्फेयर। साउंड वेव्स आर एबल टू ट्रेवल ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ एयर, हेंस वी आर एबल टू हियर ईच अदर। रेडियो वेव्स आर रिफ्लेक्टेड बैक टू द एटमॉस्फेयर विच इनेबल सैटेलाइट कम्युनिकेशन। साउंड वेव्स भी हमारे एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है, जो ये इसको एबल बनाता है। साउंड वेव्स आर एबल टू ट्रेवल ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ एयर, बिना एयर के साउंड ट्रेवल भी नहीं हो सकता। इस तरह से हम जो है रेडियो वेव्स सुनने में सक्षम होते हैं, और जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन है उसको भी हम वाच करने में या उसको ट्रेस करने में हम अपने आप को पॉसिबल पाते हैं। नेक्स्ट दैट इज स्ट्रक्चर ऑफ द एटमॉस्फेयर। व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द एटमॉस्फेयर वी शैल नोट डाउन हियर। द एटमॉस्फेयर एक्सटेंड्स अपवर्ड्स टू ए हाइट ऑफ 1600 किलोमीटर एंड ग्रेजुअली थिंस आउट इनटू स्पेस। एटमॉस्फेयर कहाँ एग्जिस्ट करता है? 1600 किलोमीटर एबव द अर्थ एंड ग्रेजुअली थिंस आउट इनटू स्पेस। धीरे धीरे जैसे जैसे स्पेस में ऊपर जाता है, ये थिन होता जाता है, पतला होता जाता है। एज द अर्थ मूव्स अराउंड द सन इट्स एटमॉस्फेयर मूव्स अलॉन्ग। जैसे जैसे अर्थ मूव करता है सन को, वैसे वैसे एटमॉस्फेयर भी मूव करता जाता है। सिंस द अर्थ ग्रेविटेशनल पुल इज ग्रेटेस्ट नियर द सरफेस ऑफ द अर्थ, द एटमॉस्फेयर इज डेंसेस्ट इन द लोअर लेयर्स एंड एज वी गो हायर इट बिकम्स थिनर और रेयरफाइड, फाइनली मर्जिंग विद आउटर स्पेस। जैसे जैसे अर्थ ग्रेविटेशनल पुल ग्रेटर होता जाता है सरफेस के पास, अर्थ के सरफेस के पास, एटमॉस्फेयर डेंसेस्ट होता जाता है। जितना नीचे जाता है एटमॉस्फेयर, उतना डेंस होता जाता है लोअर लेयर पर, और जैसे जैसे ऊपर हम जाते हैं वैसे वैसे थिनर होता जाता है एटमॉस्फेयर, और फाइनली ये जो है स्पेस में जा करके मर्ज हो जाता है आउटर स्पेस में। द एटमॉस्फेयर हैज आर फाइव लेयर्स। इट हैज द फाइव लेयर्स। व्हाट आर दे? द एटमॉस्फेयर हैज फाइव लेयर्स व्हिच सेपरेट द अर्थ फ्रॉम द एक्सट्रीम
and inhospitable climate of space. जो एटमॉस्फियर है वो फाइव लेयर्स हैं इसके पास, जो अर्थ को अर्थ से जो है इसको सेपरेट करता है. इनहॉस्पिटेबल क्लाइमेट ऑफ स्पेस को हमसे अलग करता है. जैसे ट्रोपोस्फियर, दैट इज फर्स्ट लेयर ऑफ द एटमॉस्फियर, द लेयर क्लोजेस्ट टू द अर्थ, द ट्रोपोस्फियर. अर्थ के सबसे नज़दीक क्या है? ट्रोपोस्फियर है. इज ए रीजन ऑफ राइजिंग एंड फॉलिंग एयर एक्सटेंडिंग अप टू ए हाइट ऑफ 13 किलोमीटर एट द इक्वेटर एंड 8 किलोमीटर एट द पोल्स. जो सबसे नज़दीक है अर्थ के ट्रोपोस्फियर, वो एक रीजन है जो राइजिंग और फॉलिंग एयर है, जो जिसकी हाइट 13 किलोमीटर अबव है, ऊपर है इक्वेटर से, और 8 किलोमीटर पोल से है. ये मिक्सचर ऑफ वेरियस गैसेस इन डिफरेंट प्रपोर्शंस, ये बहुत सारे गैसेस का मिक्सचर है डिफरेंट प्रपोर्शन में जो है. द ट्रोपोस्फियर इज द लेयर ऑफ एयर क्लोजेस्ट टू द ग्राउंड इन विच ऑल लाइफ फॉर्म थ्राइव. ऑल वेदर एंड क्लाइमेट चेंजेस लाइक फॉग, रेनफॉल, लाइटनिंग, क्लाउड फॉर्मेशंस, स्नोफॉल, थंडर स्टॉर्म एक्सेट्रा आल्सो टेक प्लेस इन दिस लेयर. वेयर? ऑन द ट्रोपोस्फियर. ऑल सच टाइप्स ऑफ नेचुरल फेनोमेना टेक प्लेस देयर. द ट्रोपोस्फियर इज द डेंसेस्ट लेयर ऑफ द एटमॉस्फियर इन विच 75% ऑफ एटमॉस्फेरिक मास इज कंसंट्रेटेड एंड द एयर प्रेशर ड्रॉप्स विथ इंक्रीजिंग अल्टीट्यूड. द टेम्परेचर इन दिस लेयर ड्रॉप्स यूनिफॉर्मली एट द रेट ऑफ 1 degree Celsius फॉर एवरी 165 meters ऑफ अल्टीट्यूड, विच इज नोन एज द नॉर्मल लैप्स रेट. इसको नॉर्मल लैप्स रेट कहते हैं, जो टेम्परेचर इस लेयर में ड्रॉप करता है जिसका रेट 1 degree Celsius है पर 165 meter ऑफ अल्टीट्यूड से, जो हाइट अबव द सी लेवल है, जिसको हम नॉर्मल लैप्स रेट कहते हैं. इट एब्जॉर्ब्स द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट रेडिएटेड फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ. ये क्या करता है? ये मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट रेडिएशन को अडॉप्ट करता है जो अर्थ द अर्थ एंड कीप्स द अर्थ वार्म एट नाइट. जो रात को धरती को गर्म करने में इसका सपोर्ट होता है, गर्म रखने में. द ट्रोपोपॉज एक्ट्स एज द बाउंड्री सेपरेटिंग द ट्रोपोस्फियर फ्रॉम द स्ट्रेटोस्फियर वेयर इन द टेम्परेचर स्टॉप डिक्रीजिंग. ट्रोपोपॉज आल्सो एक्ट एज ए बाउंड्री विच सेपरेट्स द ट्रोपोस्फियर फ्रॉम द स्ट्रेटोस्फियर, द नेक्स्ट लेयर ऑफ द एटमॉस्फियर. जैसा कि टेम्परेचर स्टॉप डिक्रीजिंग, इस तरह से फ्रॉम दिस एक्टिविटी द टेम्परेचर डिक्रीज होता है. इंक्रीजिंग में उसका मैनर ख़त्म हो जाता है, डिक्रीजिंग हो जाता है. इस तरह से वी हैव सीन द एक्ट ऑफ ट्रोपोस्फियर इन दिस चैप्टर. नेक्स्ट लेयर ऑफ द एटमॉस्फियर वी शैल स्टडी थ्रू द न्यू वीडियो. टिल देन गुड बाय.